નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે વાત કરીશું નવી સ્વેદન ધોરણ સાત અને વિષય હિન્દી ના ચેપ્ટર નંબર સાત ઢૂંઢતી રહ જાઓ ગીના સંપૂર્ણ મિત્રો સચોટ સોલ્યુશન મેળવીશું એ પેલા ચેનલ ની અંદર પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો મિત્રો ચેનલ ને ખાસ સબસ્ક્રાઈબ કરી લેજો મિત્રો પ્રશ્ન નંબર એક પહેલી આ પડકર ઉત્તર લખીએ સોને કી ચીજ હે પર બેચે નહીં સુનાર મોલ તો જ્યાદા હે નહીં બહુ થે ઉસકા ભાર તો ચાર પાઈ एक नगर में ढेरों चोर चोरों का मुंह काला पूछ पकड़ कर खींच दो झट हो जाए उजाला तो माची पानी मेरा बाप, पानी ही मेरा बेटा मुंह ऊपर करके देखो मैं सबके ऊपर लेटा तो बादल खुली रात में पैदा होती हर खास पर सोती हूँ मोती जैसी मूर्त मेरी बादल की मैं पोती हूँ तो ओस इधर की बात में उधर में करता उधर की इधर बताता चुगलखोर पर कहे ना कोई सबके काम में मैं आता तो टेलीफोन सोने को पलंग नहीं नहीं महल बनाए एक रुपया पास नहीं फिर भी राजा कहलाऊ तो शेर तीन अक्षर का नाम मेरा पानी देना मेरा काम प्रथम कटे तो दल कहलाओ बीच कटे तो बाल कहलाओ निम्नलिखित पहलियों को बढ़कर सही उत्तर के सामने सही का निशान कीजिए फूल भी हो फल भी हो और हो मिठाई तो बताओ क्या हो तो गुलाब जामुन आदि कटे तो गीत सुनाओ मध्य कटे तो संत बन जाओ अंत कटे तो साथ बन जाओ बन जाता संपूर्ण सबके मन भाता तो संगीत काला रंग मेरी है शान सबको मैं देता हूँ ज्ञान शिक्षक करते मुझ पर काम नाम बताकर बनो महा तो श्याम फलाक तीन अक्षर का नाम मेरा खाने में आता हो काम मध्य कटे हवा जा, हो जाता अंत कटे तो हल कहलाता तो हलवा सुंदर सुंदर ख्वाब दिखाती पास सभी के रात में आती थके मांदे को दे दे आराम जल्द बताओ उसका नाम तो नींद रंग बिरंगा बदन है इसका कुदरत का वरदान मिला इतना इतनी सुंदरता पाकर भी दो अक्षर का नाम मिला तो मोर प्यास लगे तो पी सकते भूख लगे तो खा सकते ठंड लगे तो जला सकते ऊंचा मेरा धाम बच्चों बोलो मेरा नाम तो नारियल प्रश्न नंबर दो कमल तीन अक्षर का नाम मेरा प्रभु के चरणों में मेरा स्थान बीच कटे तो कल कहलाऊ अंत कटे तो कम बन जाऊ भारत तीन अक्षर का नाम मेरा दुनिया में सबसे न्यारा अंत कटे तो भार हो जाऊ मध्य कटे तो भात हो जाऊ काजल तीन अक्षर से बुलाते मुझे आंखों में बचाते मुझे प्रथम कटे तो काज कहलाऊ मध्य कटे तो काल बन जाऊ दूसरा है चित्र की मदद से पहली पूर्ण कीजिए और उत्तर लिखिए बिने खाए बिने पिए सबके घर में रहता हो, ना हंसता हो, ना रोता हो, घर की रखवाली करता हो, तो ताला सुबह आता शाम को जाता ना कुछ खाता ना कुछ पीता मुझे बचे कहते प्यार से दादा जवाब आएगा सूरज पहला कटे तो दर हो जाऊ अंत कटे तो बंद हो जाऊ केला मिले तो झटपट खा जाऊ बताओ मैं कौन तो बंदर प्रश्न नंबर तीन नीचे दिए गए शब्दों के आधार पर पहले बनाकर लिखिए मैं पांच अक्षर का गांव या शहर हूं मैं एक देश भक्त का वतन हूँ तीसरा वर्ण मिलकर जो शब्द बनता है उसका अर्थ भाग्य होता है पहला और तीसरा वर्ण मिलकर ज्यादा का विरोधार्थी शब्द बनता है पांचवा और चौथा वर्ण मिलकर एक संख्या बनती है पहला और दूसरा वर्ण मिलकर हाथ एक क्रियापद महसूल छल किरण ओला जैसे अनेक अर्थ वाले शब्द बनते हैं पहला तीसरा और दूसरा वर्ण मिले तो शरीर का एक अंग होता है अब तो आप जान चुके हैं बताओ मेरा नाम तो पोरबंदर मैं पांच अक्षर के शहर का नाम हो मैं एक देशभक्त का वतन हूँ मेरा पहला और दूसरा वर्ण मिलकर जो शब्द बनता है उसका अर्थ अंगुली की गांठ जोड़ होता है मेरा तीसरा और चौथा और पांचवा शब्द या वर्ण मिलकर एक चंचल प्राणी का नाम होता है मेरा चौथा और पांचवा वर्ण मिलकर खुला शब्द का विरोधार्थी शब्द बनता है अब बताओ मेरा नाम दीपक इन अक्षर का नाम मेरा उजाला देना मेरा काम आदि कटो तो मैं पक जाऊ अंत कटे तो दीप कहलाऊ विद्यार्थी मित्रों चित्र मजा गोल है पर गेद नहीं पूंछे पर पशु नहीं पूंछ छूटे तो आसमान छूले तो गुब्बारा तो तमारे दुनिया भर की करता शेर धरती पे ना रखता पेर दिन में सोता रात में जागता हूँ कभी पतला कभी मोटा कभी गेद जैसा मेरी कोई बहन नहीं पर बच्चों को मैं मामा हूँ तो चांद चांद नो चित्र दौरीसू દિવાર પર લટકતી હોય સમય બતાના મેરા કામ બોલો શું ઘડિયાળ વાક્ય માં રેખાંકિત શબ્દો કા ભેદ સમજાઈ તો સેજલ ને કામ કર દયા તો કર કામ કરના કર ભુગતાન કરના મારા કર્તવ્ય તો કર તો લગાન અને વિજય કર જોડ કર માફી માંગી તો કર એટલે હાથ બસ आम बस में जा रहे थे तो बस एक वाहन बस अब और नहीं तो रुक जाना वर मंडप में वर बैठा है तो वर तो दूल्हा रावण ने शिवजी से वर मांगा तो वरदान अंबर नीले रंग का है अंबर तो आसमान कृष्णा का अंबर पीले रंग का था तो वस्त्र हार कंस कृष्ण से हार गए हार तो पराजय बच्चे सभी एक हार में खड़े थे तो कतार अंतर अहमदाबाद काफी अंतर पे है तो अंतर तो दूरी दोनों भाइयों में काफी अंदर है तो तफावार सोना मैंने सोने की चेन खरीदी तो सोना तो स्वर्ण सोन। मैं छत पर सोने जाता हूँ तो सोना तो नींद आ जाना मुझे आम खाना है तो आम एक फल छे वो आम आदमी है तो साधारण पूरी अयोध्या पूरी काफी सुंदर है तो पूरी तो नगर मुझे पूरी खानी है तो पूरी तो खाने की चीज <coughs> नीचे दिए गए वाक्यों का वचन बदल कर लिखिए मैं सारी रात जागता रहा हम सारी रात जागते रहे मैं इस तंबू को पहचान गया हम तंबू को पहचान गए हम जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते थे हवाएं तेज होती जा जाती थी मैं जैसे जैसे आगे बढ़ते गया हवा तेज होती गई आखिरकार ये काले चट्टा ने तो आखिर काली चट्टाने खत्म हो गई तो आखिरकार काली चट्टान खत्म हो गई आम नदियों को माता कहकर पुकारते हैं तो मैं नदी को माता कहकर पुकारता हूँ मैंने एवरेस्ट पर चढ़ने का बीड़ा उठाया तो हमने एवरेस्ट पर चढ़ने का बीड़ा उठाया नीचे दिए गए दर्द के नाम हिंदी में लिखिए कोलेरा तो हैजा कमड़ो तो पीलिया मरड तो पेचिस तो खसरा ताव तो बुखार कफ उधरस तो खांसी गाल पचोड़ियों तो कनपेड़ा उल्टी तो उल्टी टाइफोड तो आंतराजवर बलिया तो चेचक दादर तो दाद जाडा तो दशत खंजवाड़ तो खुजली चूक तो एठन दम तो दमा अने अपचो तो बहुत अजमी निम्नलिखित शब्दों को नाम हिंदी में लिखिए फोई तो फोई देराने तो देवरानी अपरमा तो अपरमा पौत्र तो पोता वर तो दूल्हा दियर तो देवर मासी तो मौसी अने काका तो चाचा अपने विचार लिखिए क्या आप मानते हैं कि हमें मैदानी खेल खेलने चाहिए क्यों आधुनिकता और टेक्नोलॉजी की इस दुनिया में हमें मैदानी खेलों से वंचित होते जा रहे हैं जिसकी वजह से हमारे बच्चे उनके बारे में कम ही जानते हैं कबड्डी किली दड़ा सितोलिया आदि लुप्त तो होते जा रहे हैं जो हम अपने बचपन में खेला करते थे याद कीजिए शाम के समय मैदान में जाना या कॉलोनी में सड़कों पर खो खो कबड्डी कबड्डी सितुलिया की गूंज वो हमारे दोस्तों की हंसते हुए चेहरे खेलने के बाद वो मम्मी को कहना बहुत भूख लगी जल्दी से खाना दे दो और बिस्तर पर पड़ते ही नींद आ जाना कितना याद करते हैं हम हम रहे हैं कम उम्र में ही परिपक्व और कई बीमारियों से ग्रस्त हो रहे हैं आज सभी माताओं की ये समस्या है कि उनका बच्चा खाना नहीं खाता क्या ये मैदानी खेल हमारे बच्चे खेलते हैं ज्यादातर बच्चे सिर्फ घर में खेल जाने वाले खेल या टीवी या तो मोबाइल रहते हैं, जिससे काफी नुकसान होते हैं बैठे बैठे बच्चे मोटापे का शिकार हो जाते हैं जो हमने मस्ती करी वो मस्ती हमारे बच्चों से कोसों दूर है क्यों ना हम फिर से इन खेलों को आगे लाए बच्चे को ये खेल खेलना सिखाया जि जिससे उसका शारीरिक और मानसिक विकास होगा मैदानी खेल खेलने से रक्त का संचार होगा रोग क्षमता बढ़ेगी आंतरिक बल बढ़ेगा और सिर्फ बच्चे ही क्यों बड़ों को भी मैदानी खेल खेलने से खेलने चाहिए जिससे हमें कई बीमारियों से लड़ सकते हैं जैसे मोटापा मधुमेह आदि इसके अलावा मैदानी खेलों द्वारा संघ भावना का विकास हार जीत को सहने की शक्ति तथा उत्तम आरोग्य हेतु सर्वांगीय विकास ये सभी बातें अनायसी बच्चों में आरोपित हो जाती हैं। विद्यार्थी मित्रों तरह पी आगे दोहे जो सोलूशन मेगो छो तो एंड स्क्रीन पर क्लिक करो